मुंह धो रहा, प्लास्टिक सर्जरी कर रहा है, शादी में जा रहा हूँ, शादी करने नहीं जा रहा हूँ। जी हाँ दोस्तों, आज हम आपको कुछ ऐसे ऐसे लोगों से मिलाएंगे ना जिसे देखकर आप अपनी हंसी नहीं रोक पाओगे, जिसमें माँ के मगरमच्छ से लेकर पापा की परियों को भी दिखाने वाले हैं, और हाँ साथ ही साथ कुछ जानवरों को भी दिखाने वाले हैं जिसे देखकर आप भी यही कहोगे। इसलिए छोटी सी वीडियो को पूरा देखना, सच में मजे आ जाएगा। तो चलो यार वीडियो में मजे लेते हैं। अब जरा सबसे पहले तो अभी इस चचा को देखो जो इस भरी भरकम पत्थर को उठा के दिखाएगा। चाचा चाचा हो गया बस। यार कभी भी किसी को पीछे से देखकर पसंद मत कर लेना, नहीं तो जैसे हम इंसान जूते पहनते हैं वैसे ही इंसानों के साथ रह के आजकल कुत्ते भी जूते पहनने लगे। जरा देखो भाई मारो, मुझे मारो। और तो आजकल के कुत्ते तो इतना समझदार हो चुका है कि बुलाने पर इशारा भी देता है। सही में यार। चाचा चाचा जरा इस चचा को देखो जिनकी पत्नी खो जाने के बाद चचा उन्हें ढूंढने के लिए कितना पैसा देना चाहता है, जरा सुनो। जे हमरे औरत के ढूंढ के लाई वो का हम नहीं यार उतना ज्यादा हो जाये। वैसे यार आप जब भी आईफोन का नाम सुनते हो आपको लगता है कि यार क्या आईफोन है, हर किसी के पास थोड़ी ना होता है, लेकिन जरा यहाँ देखो। और अब जरा इस लड़की को देखो जिसे गिफ्ट में आईफोन मिला है। अब हम सब यही देख सकते हैं कि कौन सा फोन है। जब लड़के किसी को पहली बार देखते हैं ना तो कुछ ऐसे होता है, लेकिन कुत्ते का रिएक्शन देखो। यहाँ इस बंदर को देखो जो कि यार एक दो नहीं बल्कि पूरा थैली लेकर निकल गया। अब आपको इस वीडियो को देख के बिल्कुल भी नहीं हंसना, अगर हंस दिए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। शक्ल देखिए अपनी शक्ल बावली, हमारा आधार कार्ड भी ना तेरी फिल्टर वाली फोटो से सुंदर है। और यहाँ जरा इस कुत्ते को देखो जो इन बंदरों के बीच में आ गए, जिसके बाद तो यार बंदरों ने इसकी अच्छी तरह से खबर ले ली। वैसे यार आप इस गेम को तो देखे ही हो जिसमें बॉल को ऐसे 3 उंगली से फेंकना होता है, लेकिन इस चचा को देखो। सॉरी ब्रो, गलती से हो गया। अगर किसी को अचानक नींद से उठा दिया जाए तो उसे कुछ देर के लिए तो पता ही नहीं चलता कि यहाँ क्या हो रहा है। नो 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 नो। यहाँ बिल्ली बहुत ही मजे में बैठा था कि तभी और जरा इस बिल्ली को देखो जिसके सामने 86 ड्रोन आता है ना, सीधे पटक दी। नो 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 नो। यहाँ जरा इस लौंडे को देखो जो ध्यान से पढ़ाई कर रहा है, सच में। कभी भी पहले ही खुश होना नहीं चाहिए क्योंकि ऐसा भी हो सकता है। नो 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 नो। यहाँ पर रस्से खिंचवाने की कंपटीशन में सब कुछ ठीक ही चल रहा था, लेकिन एक लौंडा खींचते खींचते लड़कियों की तरफ ही चला जाता है। नो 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 नो। इस बंदर को पीना था कोल्ड ड्रिंक, फिर क्या ये सीधे गया और पापा की परी की कोल्ड ड्रिंक ले आया। यार कुछ लोग ऐसे होते हैं जो खेत को पक्षियों से बचाने के लिए जुगाड़ करते हैं, लेकिन इस बेवरे को देखो। वाह क्या सीन है, वाह क्या सीन है। यहाँ इस रिपोर्टर ने चचा से अपनी प्यार के बारे में पूछा तो चचा क्या कहा, जरा सुनो। आपको सच्चा प्यार मिला अभी तक? सच्चा? हमें तो झूठा भी नहीं मिला। जिन्हें मेरा दिल लुटिया
या ये लोंडा आके ये पूछ रहा कि ऑटो खाली है, फिर देखो क्या हुआ। और भाई खाली हो? हाँ। और भाई कहाँ चलना है? आओ पबजी खेलते हैं। नो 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 नो। क्या हुआ पकिया, कहाँ जा रहा है? पेपर नहीं देना है? वो बात नहीं है सर, मैं जिसके भरोसे आते वही साला मुझसे पूछ रहा है। केजीएफ देखने के बाद भाई साहब का रिएक्शन देखो। हाँ मेरे दोस्त, कैसी लगी ये वीडियो? उम्मीद है कि आपको ये वीडियो जरूर से जरूर पसंद आई होगी। इसलिए यार इस वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो यार, क्योंकि आपके लिए ऐसी मजेदार वीडियोस हम लाते रहेंगे। तो चलो यार, मिलते हैं एक और नई मजेदार वीडियो के साथ। थैंक्स फॉर वॉचिंग। और नीचे जो वो सब्सक्राइब का बटन है ना, उसको हिट करो।